दोस्तों ये सारा बैलून जो एक बार में फोड़ लेगा वो इस गेम को जीत जाएगा। दोस्तों ये सभी लोग बारी बारी से आते हैं लेकिन कोई भी इन सारे बैलून को फोड़ नहीं पाता। दोस्तों लास्ट में ये पीछे खड़ी छोटी लड़की कुछ ऐसा करती है जिसे देखकर आप लोग हैरान हो जाओगे, लेकिन उसे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब कर देते हैं, लेकिन आज देखता हूँ अपनी मम्मी के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा आप अपनी मम्मी से प्यार नहीं करते। दोस्तों ये छोटी लड़की भी इन सारे बलून्स को फोड़ नहीं पाती और इस गेम को हार जाती है।